और अगर खुद के पैरों पे खड़े होना है, अपना एक बिजनेस सेटअप करना है, तो 17-18 साल तक दुनिया नहीं देखी। अपना बिजनेस करने से पहले जिस फील्ड में जाना हो ना, उस फील्ड की नॉलेज लो। और ये नॉलेज किताबों से नहीं आएगी, उस फील्ड में इनफैक्ट जाके काम करके देखो कि भैया ये बिजनेस मुझे करना है। कल को 8 साल 10 साल बाद जब मेरे पास पैसा हो, खुद का पैसा, तो मैं उसके काम को पहले से सीख लूं। और बेटा एक बहुत पुरानी कहावत है कि बिजनेस ज्यादातर वो सफल होते हैं जिसमें पैसा लगाने वाला जो आदमी है या जो उसका मालिक है, वो चीजों को अच्छी तरह जानता और समझता हो।